तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, मैंने आज बनाया है फ्रिज में प्रेशर कैसे डालें। तो फ्रेंड्स, अगर फ्रिज के अंदर लीकेज हो जाता है तो प्रेशर डालकर उसका लीकेज कैसे हम लोग चेक करेंगे। तो आज वही हम लोग समझने वाले हैं, पूरे बारीकी बारीकी तरीके से हम लोग आज समझने वाले हैं। इस वीडियो देखने के बाद आपको कोई वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं होगा, क्योंकि इस वीडियो में इस प्रकार का आपको समझाया गया है कि कोई वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं होगा। प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और ऐसे मेरे चैनल बने रहे। इस पूरे वीडियो को देखने के लिए प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं इसका पूरा फुल वीडियो लेके आने वाला हूँ।